सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो स्वागत है आपका गुफरान नाम के न्यू व्लॉग में गाइस। तो गाइस, जैसा कि मैंने बताया था कि गाड़ी जा रहा था मैं वॉशिंग करवाने के लिए, और अभी मतलब मैं रूम पे गया था, और जैसे ही मैं रूम पे जा रहा था गाइस, तो मेरे गाड़ी से एक अलग तरीके से नॉइज़ आ रही है बहुत। मतलब अभी तो फ़िलहाल गाड़ी मस्त चमक रहा है ना। आमिर अभी गाड़ी चला रहा है। कैसा नॉइज़ आ रहा है आमिर? किस तरीके का नॉइज़ आ रहा है? कर रहा भाई, बहुत ज़्यादा मन नहीं कर रहा चलाने के लिए भाई। और भाई इस ओला गाड़ी मतलब साइलेंट गाड़ी है। साइलेंट गाड़ी थोड़ा सा भी आवाज़ करेगा भाई तो वो दिमाग में होगा चिड़चिड़ापन। तो चलिए आपको सुनाते हैं ये गाड़ी किस तरीके से आवाज़ कर रहा है, और उसके बाद फिर इसको लेकर चलेंगे सर्विस सेंटर। ठीक है, तो चलिए फिर इसको सुनाते हैं। जैसा कि आपने सुना होगा कि देख रहे हैं कि इसका आवाज़ बहुत ज़्यादा कर रहा है और ये बहुत ज़्यादा इरिटेटिंग लग रहा है। तो चलिए गाइस, इसको लेकर चलते हैं सर्विस सेंटर के पास, और उसके बाद उनको बताते हैं इनका समस्या। तो चलो फिर आमिर, चला जाए सर्विस सेंटर। तो गाइस, हम लोग पहुंच चुके हैं ओला सर्विस सेंटर के पास। देखिए ये रहा ओला सर्विस सेंटर। अब जाते हैं, थोड़ा देख लेते हैं, दिखा भी देते हैं। चलो आमिर। जैसे कि मैंने अभी दिखाया, ये ओला अपना जो ओला गाड़ी है उसको मैंने दिखवाया यहाँ के मैकेनिक से। तो उन्होंने बोल रहे हैं कि मतलब इसका जो चैन है वो पूरी तरीके से सूख गया है, इसीलिए इस तरीके से आवाज़ कर रहा है। तो इन्होंने ये चीज़ मंगवाया है, चैन लुब्रिकेंट और WD-40 मतलब चैन क्लीनर प्लस चैन ल्यूब। तो अब बस बोले हैं कि 10 मिनट के बाद हम आपका ये चीज़ काम कर देते हैं। और थोड़ा सा चैन भी ढीला हो गया है ना भाई? चैन भी थोड़ा ढीला हो गया है। तो सारा चीज़ कंप्लीट करने के बाद फिर देखते हैं ये अपना गाड़ी आवाज़ करता है कि नहीं करता है, क्योंकि भाई साइलेंट गाड़ी है तो साइलेंट चलाने में ही मज़ा आता है। अभी कितना किरकिरा जैसा आवाज़ आ रहा है हमें, एकदम चिड़चिड़ लग रहा है कि क्या चला रहा हूँ मैं। तो चलिए फिर जैसे ये होता है सर्विस में, मतलब काम लगता है, तो फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो गाइस, यहाँ पर मेरा ओला जो है वो सर्विस के लिए आ चुका है ऊपर में सर्विस सेंटर के अंदर। अब इसमें लगेगा चैन ल्यूब, और थोड़ा सा गाड़ी का चैन भी ढीला है, ब्रेक भी ढीला है, वो सारा सर्विस हो जाएगा यहाँ पर बढ़िया से। फाइनली मेरा ओला हो गया है अब रेडी, पूरी तरीके से ल्यूब हो चुका है। और जो इसमें आवाज़ था वो तो भैया बोल रहे हैं कि मतलब ठीक हो गया है, उसमें अब कोई प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। तो चलिए फिर अब इसको हम चला कर देख लेते हैं कि इसमें से आवाज़ आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो ऐसे तो मेरे हिसाब से वहाँ पे जब चेक हो रहा था तो सब हो गया था। तो चलिए फिर चला कर देखें। लोग आमिर गया है टेस्ट ड्राइव करने के लिए और चेक करने के लिए। तो देखिए वो आ रहा है, वो अब यही बताएगा कैसा चल रहा है। कैसा चल रहा है आमिर? आप कोई दिक्कत? आवाज़ नहीं ना कर रहा है अब? तो गाइस, जैसा कि मतलब पहले जो बहुत ज़्यादा नॉइज़ था वो सारा नॉइज़ इसमें से हो गया है ख़त्म। तो चलिए फिर, अब मज़ा आ रहा है, थोड़ा देखने में भी अच्छा लग रहा है। तो चलिए गाइस, यहीं पे वीडियो को करते हैं क्लोज़। आई होप आपको ये मेरा वीडियो बहुत पसंद आया होगा गाइस। और गाइस, वीडियो ज़रा सा ही पसंद आया गाइस तो चैनल को कर ले सब्सक्राइब और वीडियो को करें ज़रूर से ज़रूर लाइक। मिलते हैं फिर नेक्स्ट ब्लॉग में। सी यू गाइस, बाय, टाटा।